दोस्तों आप देख रहे हैं इजी साइंस कॉन्सेप्ट। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले ह्यूमिडिटी, नमी के बारे में। जैसे कि क्या होता है, आजकल देखिए गर्मी बहुत पड़ रही है, लेकिन जो बारिश के बाद वाली गर्मी होती है वो चिपचिपी सी गर्मी होती है। ऐसा क्यों होता है, क्या आपने सोचा? नहीं तो चलिए बताते हैं। तो देखिए होता क्या है बच्चों, कि गर्मी के बाद क्या होती है, जब अगले दिन धूप निकलती है तो जो पानी हमारे धरती पे थी वो क्या होती है, वाटर वेपर के फॉर्म में जाकर क्या होती है, हमारे हवा में मिक्स हो जाती है। तो इसे बोलते हैं द अमाउंट ऑफ वाटर वेपर इन द एयर दैट इज कॉल्ड ह्यूमिडिटी। तो क्या होती है, अब पानी, हवा में पानी की मात्रा ज्यादा हो गया तो अब क्या होता है कि जो हमारे बॉडी का हीट प्रोसेस है वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है। मतलब जो पसीने निकलने की रफ्तार है वो धीमी हो जाती है। तो जिससे कारण वो क्या होती है, हमारे त्वचा पर चिपचिपापन और चिपचिपा सा महसूस होता है। तो बस इसी कारण क्या होती है कि उस वक्त, उस दिन हमें क्या होती है, बारिश के अगले दिन हमें गर्मी अधिक लगती है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।